ये छिपकली रोज इस बगुले के घोंसले से अंडे चुराकर खा जाती है। परेशान बगुला पास में खड़े सूखे पेड़ों को काटकर उन्हें अपनी पीठ पर बांध कर लाता है और उनसे एक टावर बनाने लगता है। कुछ ही समय में एक ऊंचा सा टावर बनकर तैयार हो जाता है। अब बगुला उस टावर पर अपना घोंसला बनाता है और उसमें अंडे देता है। धीरे धीरे अंडों से बच्चे निकल आते हैं। एक दिन बगुला बच्चों के लिए खाना लाने जाता है। तभी वहां एक बड़ा सा बाज आता है और बगुले के बच्चों को मार कर खा जाता है। बगुला वापस आकर देखता है तो उसके बच्चे घोंसले से गायब मिलते हैं। बेचारा बगुला रोने लगता है। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।